أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا رحمة للعالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته All praise and glory belongs to Allah the one who created us with the same inclinations as His He created us on the same nature as His. He gave us the same things that He likes. And He gave us the same dislikes. Those things that He's away from. And He gave us a method of living this life in which we can maintain those inclinations, that fitrat that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us, to its purity that He had brought us in this life. And He gave us the role models that kept that fitrat, that kept those inclinations pure. And He took the guarantee of those individuals that He was going to keep them pure. إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا اللهم صل على محمد May the peace and blessings of Allah be upon the Holy Prophet and his holy progeny. The topic that we've been talking about for the last couple of days is the topic of Islam. It is not a topic that can be completed in 3 hours, even if a person spends their whole lifetime trying to understand what Islam is, it's not enough. Although, with the help of Allah subhanahu wa ta'ala and the medium being the help of Imam Masumin alayhi salam, that I am convinced on, we tried a little bit to give you a few things by which there should be some sort of thirst that should exist in the minds and hearts of people. Because I believe that if you become thirsty for knowledge, then Allah subhanahu wa ta'ala provides that knowledge just as He provides you water when you are thirsty. But if you are not thirsty for knowledge, then no matter how much knowledge is brought in front of you, you will not take it. So the first condition to be able to have that is that the person should feel the need inside that they do not know something. If they think that they know everything there is to know about Islam, then they are not going to go and seek knowledge. They are going to be content inside of their hearts and minds that they know everything. By the time I'm done speaking to you, there's going to be about 15,300 kids who are going to be born into this world. So in 1 hour, every hour of the day, there's 15,300 kids that are born. And every hour of the day, 9,600 people leave this world. So by the time that I'm done speaking to you, 15,300 kids would have been born, and 9,600 people would have left this world. The 15,300 kids that would be born in this world, they are going to be born on the fitrat of Islam. یعنی 15,300 لوگ یا بچے جو اس دنیا میں پیدا ہوں گے
वो फितरत इस्लाम को लेकर आएंगे, यानी वो फितरत इस्लाम पे पैदा होंगे। अब वो जिस घर में आएंगे, उस घर के अंदर अगर माँ बाप यहूदी हैं तो वो उनको यहूदी बना देंगे, अगर ईसाई हैं तो उनको ईसाई बना देंगे, अगर मुसलमान हैं तो ऐसा हो सकता है कि वो उनको मुसलमान बनाए। अगर मुसलमान के मुख्तलिफ फ़िरकों में से हैं तो ऐसा हो सकता है कि वो उनको उन मुख्तलिफ फ़िरकों में बांट दें। यानी वो बच्चा जो कि फितरत इस्लाम पे पैदा हुआ है, ये उसके माँ बाप हैं रसूल की हदीस के मुताबिक, जो उसको वो मज़हब वो दीन दे देते हैं जो उनका दीन है। इन इस्लाम द रिलीजन ऑफ द फोर फादर्स इज नॉट एक्सेप्टेड, meaning if a person is born in a Christian family and that person continues to be a Christian because their parents were Christians, that particular Christianity, obviously it is not going to be accepted anyways, but this individual would have been responsible when they were living that life that they should have asked the question that could it possibly be that my forefathers might be wrong. If that individual did not ask the question that could it be that my parents could be wrong, then that person is going to be judged on the day of judgment, not for the fault of the forefathers, but the fault that he or she did not ask the question that could they be wrong. If a Muslim is born in a Muslim family and they stay a Muslim because their parents were Muslim, and they do not come to the conclusion themselves that Islam is the right religion, Islam is the religion that Allah subhanahu wa ta'ala has brought through the help of 124,000 prophets, and this religion which was saved in Karbala and is saved on daily basis by the lives of the innocent people who are martyred around the world, if they do not stand up and really bear witness that ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa aliyun waliyullah, if they don't bear witness themselves when they're going to be in the grave and they're going to be asked the question who's your lord, they will not be able to answer Allah. Who's your prophet? They will not be able to answer Rasul sallallahu alaihi wa sallam. They will not be able to answer who's your imam is Ali alayhi salatu wa sallam. Agar hum samajhte hain ki munkar aur nakir ko hum jawab de denge, इसी तरह से अपनी ज़िंदगी को गुजार दें क्योंकि एक मुसलमान के घर में पैदा हुए थे और ये काफ़ी होगा, तो उस वक़्त जाके हमें मुश्किल का एहसास होगा। जब हम एक मुसलमान के घर में पैदा हुए तो इसी तरह से हुआ कि जिस तरह से एक शख्स एक यूनिवर्सिटी में दाखिला लेता है, साथ हैं, यानी आपको एक लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस आता है कि आप एक्सेप्ट हो गए इस यूनिवर्सिटी में। इस लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस की बिना पे अगर शख्स पढ़ता नहीं है, किताब को नहीं देखता, उस्तादों से नहीं सीखता, तो इस लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस की बिना पे उसे कोई यूनिवर्सिटी डिग्री नहीं देती। अगर हम इस मुसलमान के घर में पैदा हुए हैं तो ये हमारा लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस है यूनिवर्सिटी के अंदर कि हमने आपके दाखिले को कबूल किया, कि आप रिजेक्ट नहीं हुए, आपके दाखले को हमने कबूल कर लिया। नाउ दैट यू आर इन दिस यूनिवर्सिटी, योर सिलेबस, योर बुक इज कॉल्ड कुरान, एवरी यूनिवर्सिटी हैज सम सॉर्ट ऑफ सिलेबस, सो द सिलेबस द बुक इज कॉल्ड कुरान,
And the teachers' names are Muhammad, Ali, Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Jafar, Musa, Ali, Muhammad, Ali, Hassan, and Al-Mahdi, Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. They are your teachers. The book is called Quran. And we're going to test you every single moment of your life. हर रोज हर वक्त हर घंटे में आपका इम्तिहान लिया जाएगा और ये जो इम्तिहान लिया जाएगा उन इम्तिहानात में पास या फेल होने की बिना पे रोजे माशर में या जन्नत मिलेगी या जहन्नुम मिलेगा। अब पर्चा आया, आपने समझा कि खुदा का निज़ाम भी पाकिस्तान के निज़ाम के मुताबिक है कि भाई इम्तिहान में बैठने की क्या ज़रूरत है, पर्चा देने की क्या ज़रूरत है, मैं तो उसको जानता हूँ, उसे कहूँगा कि मुझे पास करा दे, पास हो जाएंगे। कि फलां से फलां के साथ बातचीत है, फलां से फलां को कहेंगे कि इसको पास कर दो, पास हो जाएंगे। खुदा का निज़ाम उस निज़ाम की तरह नहीं है। जिसकी अदालत इस दुनिया में मशहूर है काफिर और मुसलमान के सामने, वो कहता है कि अल्लाहुम्मा अहमिलनी अला अफ्विक वला तहमिलनी अला अदल, ऐ खुदाया मुझे अपने आफ पे रखना, होल्ड मी ऑन योर मर्सी वला तहमिलनी अला अदल एंड डू नॉट होल्ड मी ऑन योर जस्टिस। मेरे साथ रहम के साथ डील करना, मुझे अपनी अदालत के साथ डील ना करना। जो अली इब्न अबी तालिब ये बात कहे और हम उसके मानने वाले समझें कि खुदा की अदालत हमारी अदालत जैसी है। किताब कुरान, जबान अरबी, कुरान किस जबान में आया, अरबी जबान में। तो किताब को पढ़ने के लिए अगर कोई किताब फ्रेंच में लिखी गई है तो आप क्या करेंगे, उर्दू सीखेंगे पहले। इफ द बुक इज इन फ्रेंच व्हाट विल यू डू फर्स्ट थिंग, इफ यू वांट टू रीड द बुक यू वुड हैव टू लर्न फ्रेंच। हमसे अगर कोई पूछ ले, मैं आपको एक वाक्या बताते हैं, सच्चा वाक्या है। ये जो इमिग्रेशन ऑफिसर्स होते हैं, आप मिले हुए हैं उनसे, मुनकर नकीर जो होते हैं, सवाल जवाब पूछते हैं तुम्हारा, तो वो इमिग्रेशन ऑफिसर था, उसने उसकी मुसलमान था, उसकी गाड़ी की तलाशी ली तो उसमें से सीडीज निकल आई, और सम सीडीज। ही सेड व्हाट आर दिस, दिस इज माई होली बुक, कुरान की सीडीज थी। क्या इज योर होली बुक, ही पुट द सीडी इन द सीडी प्लेयर, सीडी के उसमें डाला कुरान पढ़ना, यानी कुरान स्टार्टेड टू रिसाइट एंड द इमिग्रेशन ऑफिसर आस्क्ड दैट मुस्लिम व्हाट इज ही सेइंग, व्हाट इज इट सेइंग, ये क्या कह रहा है, कहता आई डोंट नो। He said, you don't know? No, I don't know. He said, if you do not know what it is saying, how can you say it is holy? अगर तुम्हें नहीं पता ये क्या क्या रही है तो तुम कैसे कह सकते हो ये मुकद्दस किताब है। यानी उसको इतनी मार्फत है कि अगर कोई चीज मुकद्दस हो सकती है तो मार्फत के बगैर नहीं हो सकती। लेकिन एक मुसलमान को इतनी मार्फत नहीं है कि किसी चीज का तकद्दस मार्फत के साथ लाजिम और मलजूम की हैसियत रखता है। आई डोंट नो, नाउ वी आर इन द यूनिवर्सिटी, द बुक इज कुरान,
Quran is written in Arabic, and the teachers are like the best of the creations of Allah subhanahu wa ta'ala. The teachers are such who are asking, Saluni, Saluni, Kablan Tafkeduni. Ask me before you lose me. I know the paths of heaven better than I know the paths of this world. वहीं पे मुसलमान पूछता है, मेरे सर में बाल कितने, मेरे अमामे में पेच कितने, कितनी ज्यादा दफा वो बंधा हुआ। एक उस्ताद जो कहे कि मुझे सब कुछ पता है, मुझसे पूछ लो जो भी पूछना चाहते हो, और शागिर्द इतना नालायक हो, तो किताब है कुरान, सिलेबस है कुरान, असातीस बता दिए, इम्तिहान कैसे, कुरान कहता है कि ये जो सुए जन आप करते हैं ना, सुए जन समझते हैं, अगर समझते हैं तो जाहिर है करते भी नहीं, ये हो सकते करते हो पता ना हो, तो मैं हुस्ने जन रख रहा हूं कि आपको पता है। बच्चों के लिए बता देते हैं, सुए जन बेसिकली मीन्स दैट यू आर अस्यूमिंग द वर्स्ट इन अ पर्सन। Assuming the worst in the person is from the greater sins. I am told to assume the best in the person. I am told that if you assume the worst in the person, that means you are committing an atrocity which is punishable on the day of judgment. So this is the question in my test. Am I going to assume the best in people or am I going to assume the worst in people? A, do that to your own liking. B, do it when it suits you. C, never do it. D, depends. E, all of the above. When I choose the wrong answer, I failed my exam. Every single moment of our lives, we are being tested. The reason why Islam is so difficult for us, that first of all, we don't know the syllabus, we don't know the language, we don't know who our really teachers are, we did not benefit from the teachings of our teachers, and then on top of that, we have to answer these questions. Then nobody ever told us what are supposed to be the right answers. आप कहते हैं ना कि आगा दीन पे चलना बहुत मुश्किल है, किसी ने कभी कहा है? Has anybody ever said this? आगा दीन पे चलना बहुत मुश्किल है, आगा कुरान पढ़ना बहुत मुश्किल है, अगर नमाज पढ़ना बहुत मुश्किल है, अगर हज पे जाना बहुत मुश्किल है, अगर अमर बिन मारूफ और नहीं मुनकर करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आगा बॉलीवुड के सामने 3 घंटे गुजारना बहुत आसान है, हॉलीवुड के सामने 1.5 घंटा गुजारना बहुत आसान है, गीबत करना बहुत आसान है, ऐसे जैसे मैं पानी पीता हूं, झूठ बोलना तो ऐसे जैसे मेरी दूसरी नेचर हो गई है। हैरी पॉटर आई कैन रीड फॉर 6 आवर्स बट रीडिंग 1 वर्स ऑफ कुरान इज डिफिकल्ट। ये क्या हुआ? वो जो कि दीन फितरत है उसे तो इसी तरह से होना चाहिए था जैसे कि आप पानी पीते हैं, फितरत के तकाजों को, तबीयत के तकाजों को जितनी आसानी से हम पूरा कर सकते हैं, अगर दीन फितरत है तो उतनी आसानी से हमें दीन पर चलना चाहिए था, फिर तो गुनाह करना मुश्किल होता। तो ये क्या हो गया कि गुनाह करना आसान है
और खुदा की इताअत करना चलें आपको एक छोटी सी आसानी बता देते हैं नमाज के हवाले से, पता नहीं आपको पहले बताइए नमाज पढ़ना मुश्किल है या वजू करना, सवाल है आपसे, आप जवाब दीजिए। व्हाट इज मोर डिफिकल्ट टू डू वजू और टू डू नमाज? सो वी हैव अ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, सम आर सेइंग नमाज इज मोर डिफिकल्ट, सम आर सेइंग वजू इज मोर डिफिकल्ट। इन रियलिटी द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग इज वजू। वंस यू हैव डन वजू, नमाज इज अ पीस ऑफ केक। आपने जब वजू कर लिया तो उसके बाद नमाज तो बड़ी आसान हो जाती है, आप मुसल्ला ढूंढ रहे होते हैं। मसला कहाँ पे होता है? वजू में मसला होता है, क्योंकि वजू आपके अंदर से ताहिर करता है और आप चाहते नहीं कि ताहिर हो, इसलिए मजबूरी में वजू करना पड़ता है। लेकिन जैसे थोड़ी सी तहारत आई नमाज आसान हो जाती है। इसका मतलब क्या है कि हमारे लिए दीन मुश्किल इसलिए हो गया है कि हमारे अंदर गंदगी है, तो जैसे गंदगी दूर होगी दीन पे चलना आसान हो जाएगा, गुनाह करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो मसला कहां पे है? गंदगी के साथ। मसला गंदगी के साथ है और सलूशन किसके साथ है? तहारत के साथ, पाकीजगी के साथ। अब ये हमें पता लग गया, अगर मुझे नमाज पढ़ने में मुश्किल है इसका मतलब है मैं गंदा हूं। अगर मुझसे नमाज नहीं पढ़ी जा रही इसका मतलब क्या है कि मेरी रूह गंदी है। अगर मुझसे सच नहीं बोला जा रहा इसका मतलब क्या है कि मेरी रूह गंदी है। अगर मैं लोगों का मुर्दार गोश्त नोच नोच के खा रहा हूं इसका मतलब है कि मेरी रूह गंदी है। अगर मैं अनानियत रखता हूं इसका मतलब है मेरी रूह गंदी है। अगर मुझसे इस्लाम की छोटी छोटी चीजों पे अमल नहीं हो पा रहा इसका मतलब मेरी रूह गंदी है। अच्छा, नासिर मकाम शराजी के पास एक डेलीगेशन आया जर्मनी से। From Germany, there was a delegation that came to him. And he asked them a question. He said, this piece of cloth, this big, why are you guys so afraid of it? Ek itne se parche se, kapre se, kyun darte ho itna? He said, we are very afraid of it. It's just a piece of cloth. He said, no, we are very afraid of it. The reason why we are afraid of it, that when this piece of cloth goes as a headscarf on a woman, it shows the strength of Islam. उन्होंने कहा कि ये जो कपड़ा है ना, इससे हम डरते इसलिए हैं कि जब वो एक मुसलमान औरत के सर पे चला जाता है तो अब वो कपड़ा कपड़ा नहीं रहता बल्कि वो एक अलम बन जाता है इस्लाम की ताकत का, और हम नहीं चाहते कि हम हमारे दरमियान में लोगों के सामने इस्लाम की ताकत का इजहार हो। हम चाहते हैं कि इस्लाम की कमजोरी का इजहार हो, क्योंकि अगर इस्लाम की ताकत का इजहार होगा तो हम कमजोर नजर आएंगे, लेकिन अगर इस्लाम की कमजोरी का इजहार होगा तो हम मजबूत और ताकतवर नजर आएंगे। तो अब अगर एक बहन में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इतने से कपड़े को सर पे रख ले और उस लिबास को पहन ले जो लिबास एक मुसलमान औरत की शान है, जिससे उसको शान मिलती है, जिससे उसको इज्जत मिलती है, जिससे उसको इफ्फत मिलती है, जिसकी वजह से खुदा उसके ऊपर मेहरबान होता है, खुदा उससे प्यार करता है, अगर वो ये काम नहीं कर पा रही इसका मतलब है कि रूह गंदी है, क्योंकि वो पैदा हुई थी फितरत इस्लाम पर, और फितरत इस्लाम अगर ताहिर हो
तो ये काम मुश्किल नहीं बल्कि आसान नहीं बल्कि इसमें लज्जत है। खुदा की इबादत में लज्जत है। आप ऐसे देख रहे हैं जैसे कभी महसूस नहीं की। अगर ये कह दें कि बिरयानी बहुत मज़ेदार होती है तो फौरन कहेंगे हाँ। अगर कहें निहारी बहुत मज़ेदार होती है हाँ हाँ, और फिर बता भी देंगे कि कहाँ की निहारी सबसे अच्छी है। लेकिन अगर कहें कि नमाज में लज्जत है, कहें नमाज में लज्जत, ये तो बोझ होता है भाई। उठाए फिरते हैं इसको, जब बोझ को उतार देते हैं तो सुकून मिलता है कि हमने बोझ उतार दिया। लज्जत का क्या मतलब? आयतुल्लाह बाहजत रहमतुल्लाह कहते हैं कि अगर सलातीन को, सलातीन में से आज आप लोगों के जो सलातीन में शुमार होते हैं ओबामा साहब, अगर ओबामा साहब को वो कहते हैं कि पता लग जाए कि नमाज दो रकत नमाज में कितनी लज्जत है, वो अमेरिका की चाबियां देने को तैयार हो जाएंगे उस लज्जत के लिए। नहीं समझा? वो कहेंगे कि ये अमेरिका की व्हाइट हाउस की चाबियां, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे वो दो रकत नमाज की लज्जत चाहिए। यानी दुनिया के सलातीन अपनी सल्तनतों को बेच देंगे कि उनको इस दो रकत नमाज की लज्जत आ जाए। लज्जत महसूस नहीं होती इबादत में, मसला कहां पे है? रूह गंदी है। नमाज क्यों बोझ लगती है? क्योंकि रूह गंदी है। गुनाह क्यों होते हैं? क्योंकि रूह गंदी है। खुदा की इताअत क्यों नहीं होती? क्योंकि रूह गंदी है। इमाम की मार्फत क्यों नहीं है? क्योंकि रूह मनगुन तो मौला फहाज अली मौला 1,10,000 या 1,00,000 बंदे के सामने कहा, कुछ अरसे के बाद रसूल की बेटी को दरवाजों पे दस्तक देनी पड़ी तो तुम्हें क्या हो गया है, तुम भूल गए हो? वो सलाम करता है, तुम जवाब भी नहीं देते। ये क्यों नहीं मार्फत हुई कि जिसका मैं मौला हूं उसका अली मौला है? रूह गंदी थी। चार लोगों की रूह पाक थी। उन चार लोगों की जो रूह पाक थी उसकी पाकीजगी की तस्दीक रसूल ने की थी। रसूल ने कहा था कि अली ये तुम्हारे शिया हैं। यानी शिया होने के लिए किसी की तस्दीक क्या जरूरी है? और तस्दीक करने वाला वो होना चाहिए जो रूह की पाकीजगी को जान पाए। मैं अगर खुद से अपने आप को शिया कहता हूं तो ये काफी नहीं है। अगर आप मुझे शिया कहते हैं ये काफी नहीं है। अगर वो शख्स शिया मुझे कहे जिसका मैं शिया हूं तब मैं शिया हूं। मसला कहां पे आ जाता है कि रूह فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ کھڑے ہو جاؤ، توجہ کرو، اپنے چہرے کو موڑ لو، اپنے روح کی سمت کو موڑ لو اس دین کی طرف جو کہ دین خالص ہے۔ ये जो दीन खालिस है हमने तुझे वो फितरत दी है जो हमारी फितरत है कि उस फितरत के मुताबिक मुनासिबत रखता है। शर्त क्या है कि फितरत पाक होनी चाहिए, रूह पाक होनी चाहिए। अगर रूह पाक नहीं है, अब आप कह रहे ठीक है हमने मान लिया, आपने इतना हमें कहा तो हमने मान लिया कि हमारी रूह
क्या है? साफ है। तो अब इसको साफ कैसे करें? इमाम हुसैन की जो अज़ा है, ये एक बेहतरीन वसीला है हमारे पास जो इंसान की फितरत को पाक कर सकती है, जो इंसान के कल्ब को मुनकलिब कर सकती है। इट कैन चेंज द हार्ट्स ऑफ ह्यूमन बींग्स। द मॉर्निंग ऑफ इमाम हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज़ दैट पावर एंड नथिंग एल्स हैज़ द सेम अमाउंट ऑफ पावर दैट कैन चेंज द इनसाइड ऑफ अ ह्यूमन बींग, that can purify that soul of a human being. In the tears that flow from the eyes of those individuals that are showing their remorse and their sadness on the difficulties of Ahlul Bayt alayhimus salam, those tears have that capacity to purify that soul which has become dirty because of the fact that the individual has lived a life of disobedience to Allah SWT. The matam that we do has the ability to purify your soul. When you touch the alam, it has the ability to purify your soul. When you recite the nohas and the marsiyas and the souls in salam, it has the power to purify your soul. Then the next question comes, we've been doing it for so many years. हम तो अज़ान में बैठते रहे, हम नारी तो पूरी ज़िंदगी गुजर गई, तो फिर ये क्या वजह है कि अभी तक खुदा की इताअत नहीं हो पाती? मतलब यह है कि रूह अभी भी गंदी है। इंसान के घर के बाहर एक चश्मा, एक आब की नदी, पानी की नदी बहती है, जिसमें से वो हर रोज 5 दफा अपने आप को ताहिर कर पाता है। कौन सी नदी है? वो सला है, नमाज है, जो इंसान को क्या कर सकती है? पाक कर सकती है। फिर सवाल आता है कि आगा, नमाजें तो मैं कभी कभी 2-4 ही कज़ा होती हैं, लेकिन मैं पढ़ लेता हूँ। मसलन ठीक है, सुबह की कज़ा हो जाती है, खैर है, जब मैं उठता हूँ उस वक़्त पढ़ लेता हूँ, खुदा मेहरबान है, रहीम है, माफ़ करेगा। आपको पता है कि नमाज को कज़ा करना खुद एक गुनाह कबीरा है। इफ़ आई पर्पसली लेट गो ऑफ अ प्रेयर and it becomes qada, is a greater sin. When I do my qada prayers, the ones that I missed, after doing them, I am now qualified to ask for forgiveness. जब मैंने अपनी कज़ा नमाज को कर दिया ना, तो करने के बाद अब मेरे पास वो लियाकत आ गई कि मैं खुदा से माफ़ी मांग सकता हूँ। जब तक कज़ा नमाज है, मैं माफ़ी भी मांगता रहूँगा, माफ़ी नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी आप क्वालिफाई नहीं हुए। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु अलैह, नमाज जो कज़ा हो गई, उसको कहने से पहले उस नमाज को पढ़ना है, तो फिर आएगा कि खुदा मेहरबान रहीम है। अगर तौबा कबूल ना की, फिर क्या गारंटी है कि कबूल होगी? आप ये कपड़ा ले लें, इसको फाड़ दें, फाड़ दें, फाड़ने के बाद क्या गारंटी है कि कोई उसको इस तरह से सी सकेगा कि आपको पता ना लगे कि कभी फटा था? तो वो शख्स जो कि इस पे मुतमईन है कि अगर नमाज कजा हो गई, वो उसी तरह का शख्स है कि कपड़े को फाड़ रहा है और फाड़ने के बाद ये समझता है कि इसको इस तरह से जोड़ दिया जाएगा कि पता नहीं लगेगा कि कभी फटा था।
हज जब इंसान कर लेता है तो आफ्टर हज यू कम आउट ऑफ हज एज यू केम आउट फ्रॉम द मदर्स वूम्ब, आप पाक साफ हो जाते हैं। फिर सवाल यह आता है कि आगे हज भी हमने इतने कर लिए फिर भी ये मसला है। जब आप ज्यारत पे जाते हैं आपकी रूह पाक हो जाती है, तो आप कहेंगे ज्यारतें भी बहुत कर ली। ये ट्रेन देख रहे हैं कहाँ जा रही है, पता है कहाँ जा रही है? पता है तो सलावत पढ़े। जिस स्टेशन की तरफ ये जा रही है उस स्टेशन का नाम है इखलास। ये तमाम के तमाम इबादात, ये हर एक चीज जो खुदा ने हमें दी है, ये हमें ताहिर क्यों नहीं कर पा रही? उसका जो बेसिक प्रॉब्लम है वो ये है कि इन इबादात के अंदर हमारे पास इखलास नहीं है। खलूस हर इबादत की रूह है। अगर रूह निकाल दी जाए तो उस इबादत का कोई फायदा नहीं है। नमाज अगर आप इखलास से पढ़ते हैं, दो रकत की नमाज, तो वो आपको साफ कर सकती है। अगर आप हज पे जाते हैं इखलास के साथ, खलूस के साथ, वो आपको साफ कर सकता है। अजाब में अगर आप आते हैं इखलास के साथ, वो आपको पाक कर सकती है। हम अजाब में क्यों आते हैं? हम अजाब में कोई इमाम हुसैन के लिए नहीं आते। वो डिपेंड करता है कि किसने बुलाया है। मसलन इसाले सवाब की मजलिस के अंदर आपका ये पूरा का पूरा हॉल भरा हुआ होगा, लेकिन अगर बीबी जैनब की शहादत की मजलिस है उसमें कम लोग होंगे, इसाले सवाब की मजलिस में ज्यादा होंगे। क्यों है ये? क्योंकि इसाले सवाब की मजलिस में शिरकत की, किसी ने कहा कि आओ, और अगर ना गए तो वो पूछेगा क्यों नहीं आए थे। बीबी जैनब की मजलिस में नहीं भी गया तो कौन पूछने वाला क्यों नहीं आए थे? मैं मातम में खड़ा होऊंगा, इस तरह से हाथ उठा के मारूंगा सीने पे कि सब देखेंगे कि कैसा मातमी है। अब ये मातम इमाम हुसैन के लिए नहीं हो रहा। जो आपके सामने बैठा है, पढ़ रहा है मजलिस, मजलिस भी आपको ताहिर कर सकती है। अब पढ़ने वाला अगर इस बिना पर है कि घंटा कब खत्म होता है ताकि मैं यहां से निकलूं, या कैसे हो सकता है कि मैं इस तरह के जुमले और ऐसे नुकात लगाऊं जिस पे ये नारे मारे, कैसे हो सकता है कि मैं ऐसे खिताबत के जवाहर दिखाऊं कि उन खिताबत के जवाहर के बाद लोग मुझे कहें कि तुमसे बड़ा खतीब और कोई नहीं। तो उस पढ़ने वाले के की मजलिस में तहारत आपको पाकीजगी नहीं मिलेगी। मसला कहां पे आ रहा है कि हमारी इबादत शिर्क के साथ मखलूत हो चुकी। अब कोई शख्स मुसलमान कुर्बतन इलल्लाह नहीं है। अब वो अगर मुसलमान है तो कुर्बतन इला हुसैनिया है, कुर्बतन इला मर्दुम है, लोगों कुर्बतन इला मसलन रियासत है, कुर्बतन इला शोहरत है। कुर्बतन इला समझ रहे हैं? यानी चाह रहे हैं कि शोहरत के नजदीक हो जाएं, चाह रहे हैं कि रियासत के नजदीक हो जाएं, चाह रहे हैं कि उस इंस्टीट्यूशन के नजदीक हो जाएं, चाह रहे हैं कि लोगों के नजदीक हो जाएं, चाह रहे हैं कि पैसे के नजदीक हो जाएं, चाह रहे हैं कि लोगों के सामने उनको कुछ कहा जाए कि आप इतने बड़े आजादार इमाम हुसैन हो। कभी कोई आए इमाम हुसैन के लिए इस अजा में और आने के बाद वो मुनकलिब ना हो, ये मुमकिन नहीं है। लेकिन शरायत के साथ, पढ़ने वाले में इखलास हो, सुनने वाले में इखलास हो, इमाम हुसैन की अजा कुर्ब इलाही के लिए की जाए, इमाम हुसैन की अजा को इबादत समझ के किया जाए,
इमाम हुसैन की अज़ा को वसीला बनाया जाए अपने गुनाहों की माफ़ी का, इमाम हुसैन की अज़ा को वाकईन पुरसा देने के लिए किया जाए बीबी फातिमा के दिल का, तब ये तमाम के तमाम जब शराइत शामिल हो जाएंगी, मिल जाएंगी, नामुमकिन है कि कोई शख्स इमाम हुसैन की अज़ा में आके तहारत के साथ रूह की इस दरवाजे से ना जाए। तो अब ये शराइत कितनी है ये खुद एक लंबी बात है, इम्तिहानात कितने हैं, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मौत और हयात को खल्क कर दिया ताकि इम्तिहान ले लें तुम में से सबसे अच्छे अमाल कौन अंजाम देता है, इम्तिहानात की नौयत कितनी है, कितने किस्म के हैं। इस्लाम के अंदर जब इंसान दाखिल होता है, दाखिल होने के बाद इस्लाम का बिलाखिर मकसद क्या है, ये सारे के सारे मौजूआत हैं जो कि अगर आपके पास टाइम हो तो इन मौजूआत के हवाले से थोड़ी सी दिक्कत करें, कोशिश करें। वो वक्त आने वाला है कि जब वो शख्स आ रहा है कि जिसके हाथ में एक ऐसी तलवार है कि जो पाकी और गंदगी के दरमियान में फ़र्क जानती है, एक ऐसा शख्स आने वाला है कि जिसके हाथ में एक तलवार है, उस तलवार में ये ख़ासियत है कि वो तहारत और निजासत को जानती है, जिसके अंदर निजासत देखेगी उसकी गर्दन पर चलेगी, जिसमें पाकीजगी देखेगी उसको अपने साथ रखेगी। ये तलवार का क्या नाम है, क्या नाम है, ज़ुल्फ़िकार। ज़ुल्फ़िकार यानी वो तलवार दो दो चीजों के अंदर फर्क कर दे, यानी जिसकी गर्दन पे चले वो इस दुनिया से चला जाए और जन्नत से दूर हो जाए, एक दुनिया से फिराक और दूसरा जन्नत से फिराक, इसलिए इसको कहते हैं ज़ुल्फ़िकार। वक्त हमारे पास कम है, एक मौलाना साहब ने मजलिस पढ़ी, मजलिस पढ़ के जब उतरे तो एक शख्स आया, कहा कि ये गर्दन तो दें जरा, उन्होंने गर्दन दी, उन्होंने गर्दन पे प्यार किया, उन्होंने कहा साहब ये आपने क्यों किया, उन्होंने कहा साहब हम उस जगह पे प्यार करना चाहते हैं कि जहाँ पे ज़ुल्फ़िकार, हम उस गर्दन का बोसा लेना चाहते हैं कि जिस पे जब इमाम आएंगे वो इस्लाम जो कि इस्लाम नाब है, इस्लाम खालिस है, वो इस्लाम जो कि दीन हनीफ है, वो इस्लाम जो इस्लाम है फितरत, दीन फितरत, वो इस्लाम जो अल्लाह सुभान व तआला ने 124,000 पैगंबरों के तवस्सुल से भेजा, वो इस्लाम जिसमें कोई बिद्दत नहीं होगी, वो इस्लाम जो कि इंसानियत को हिदायत दे के उनको आला अलीन तक लेके जा सकता है, उस इस्लाम को आके इमाम ज़मान बताएंगे। लेकिन जब वो उस इस्लाम को बताएंगे हमारा जवाब ये होगा कि इमाम हमने तो ये बात कभी नहीं सुनी थी, ये तो हमारे लिए नई बात है, आप ये जो बातें कर रहे हैं ये हमारे लिए नई है, ये तो ऐसे लग रहा है कि आप एक और इस्लाम ले आए, एक इस्लाम जदीद ले आए। तो अगर आज की बातें आपको नई लगी तो उम्मीद ये है कि जब इमाम आके अगर यही बातें करेंगे तो आपको उस वक्त नई नहीं लगेंगी। एक शख्स ने कहा कि जन्नत मार नारा मार जन्नत पार, सुना हुआ आपने, नारा मार जन्नत पार, यह भी एक आइडियोलॉजी है। इस आइडियोलॉजी के साथ एक और आइडियोलॉजी है कि जो नारा मार रहा है अगर नारे की मारफत रखता है तो फिर जन्नत पार जा सकता है,
अगर नारे की मार्फत के बगैर मार रहा है तो जन्नत पार नहीं जा सकता। आपसे एक सवाल पूछ लेते हैं और फिर आपकी जहमतें तमाम। नारे हैदरी का मतलब क्या है? ये थोड़ी सी बात और फिर खत्म। नारे हैदरी, नारा यानी ऊंची आवाज से, आवाज तुम्हारी बुलंद होनी चाहिए। नारा यानी आवाज तुम्हारी बुलंद होनी चाहिए। हैदर यानी बहादुर, हैदरी यानी बहादुरी, यानी ऊंची आवाज से शुजात के पैकर का नाम लो। उसके बाद फिर शुजात के पैकर का नाम क्या है? आप लोग इतने खामोश रहे कि आप वो भी भूल गए। अब क्या हुआ कि जैसे नारा लगाया और शुजात के पैकर का नाम लिया, अगर पहले बुजदली थी तो अब शुजात आ गई। कि जब अली का नाम लिया, रूम में से बुजदली चली गई। यानी जब भी इंसान अपने आप को समझे कि बुजदली आ रही है, अली का नाम ले ले। जितना अली का नाम लेगा उतना बुजदली खत्म होगी। बुजदल इंसान वो है जो कि खुदा के सामने अपने सर को नहीं झुका सकता। शुजा वो है जो सामने खुदा के सर को झुका देता है। अब अगर मुझे मुश्किल हो रही है कि नमाज नहीं मैं पढ़ पा रहा, अगर मुझे नमाज में मुश्किल हो रही है कि मैं नमाज नहीं पढ़ पा रहा, तो अगर अली का नाम लूंगा और शुजा बन जाऊंगा तो नमाज पढ़ लूंगा। क्योंकि अली का नाम यानी बहादुरी का पैकर, यानी बहादुरी, यानी अगर मैं बुजदिल हूं, बहादुरी का नाम लिया तो मैं बहादुर हो गया। और बहादुर कौन होता है? जो खुदा के सामने अपने सर को झुका दे। बुजदिल कौन होता है? कि जो लोगों के सामने अपने सर को झुकाए, जो अपनी शहवात के सामने अपने सर को झुकाए, जो शैतान के सामने अपने सर को झुकाए, उसको बुजदिल कहते हैं। तो फिर ये समझ में आ सकती है बात कि अगर कोई शख्स ये मार्फत हासिल कर ले कि इमाम अली से मैं मदद मांगूंगा ताकि मैं बहादुर बन जाऊं, ताकि मैं खुदा की इताअत कर लूं, जो खुदा की इताअत में आ जाएगा वो जन्नत चला जाएगा। कभी इस तरह से सोचा कि जब अली को मदद के लिए पुकारें तो खुदा ने अली को खल्क किस मदद के लिए रखा था? खुदा ने अली को इस मदद के लिए रखा था कि जब मेरा बंदा अपनी शहवात की कैद में पड़ जाएगा, शहवात की जंजीरों में बंद जाएगा, जब मेरा बंदा बुजदिल बन जाएगा, अली को पुकारेगा मदद के लिए, आके उसको उन तमाम जंजीरों से खोल देगा, बहादुर बन के मेरे सामने सिजदे में गिर जाएगा। और किसी के पास ये ताकत नहीं है। खैबर का दरवाजा उठाया किस ताकत से? खंदक में जरबत लगाई किस ताकत से? ये क्या हुआ, किस तरह से ये ताकत मिली? इमाम अली से कभी पूछें, वो कहेंगे कि ये सब ताकत जो मुझे मिली इस वजह से कि मैं अब्द खुदा हूं, मैं खैबर को ना उठा पाता अगर मैं अब्द खुदा ना होता। क्योंकि मैं अब्द खुदा हूं तो फिर मैं वलीउल्लाह भी हूं, फातह खैबर भी हूं, फातह खंदक भी हूं, मैं जन्नत को भी तकसीम करूंगा, जहन्नुम को भी तकसीम करूंगा, मैं शियों की शिफात भी कर सकता हूं, मैं हर फजीलत जो मेरे अंदर है उसकी वजह मैं अब्द खुदा हूं। अगर मैं खुदा की अबूदियत ना करता मेरे पास कुछ भी नहीं था। अब फजाइल की समझ में आए कि फजाइल हम क्यों सुनते हैं? ताकि हम में भी जज्बा पैदा हो खुदा के अब्द बनने का, ताकि हम भी आज के खैबर को उठा लें। ये इसलिए हम पढ़ते हैं फजाइल कि अबूदियत का शौक पैदा हो। इमाम हुसैन
پیکر عبودیت. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, سلام ہو آپ پر کہ جو عبودیت کے باپ ہے, یعنی جس نے عبودیت کو سکھایا, یعنی جو عبودیت کا پیکر ہے. امام حسین کے کوئی بیٹے نہیں تھے عبداللہ یا ابا عبداللہ, اسی طرح سے جس طرح سے ابو تراب, ام المصائب, اسی طرح سے. امام حسین نے کہا کہ دیکھنا چاہتے ہو کہ میں کس طرح سے خدا کا عبد ہوں, آؤ کربلا میں میں تمہیں دکھاتا ہوں. میرے جیسا شخص اس جیسے شخص کی بیعت نہیں کر سکتا, کیونکہ میں عبد خدا ہوں. ذلت کی زندگی میں نہیں جی سکتا, ہیہات من الذلہ, کیونکہ میں عبد خدا ہوں. میرے لیے عزت کی موت بہتر ہے, کیونکہ میں عبد خدا ہوں. مجھے اصغر کی پیاس قبول ہے کہ میں عبد خدا ہوں. اصغر میرے ہاتھوں میں, گردن سیدھی ہوئی ہے, خون نکل رہا ہے, خون چہرے پر ڈالتا ہوں, اور اس وقت بھی یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ خدایا یہ بھی میرے لیے آسان ہے کیونکہ تو دیکھ رہا ہے, کیونکہ میں عبد خدا ہوں. مجھے اپنے بہن کا قیدی بن جانا منظور ہے. علی کی بیٹی کا قیدی بن جانا منظور ہے, کیونکہ میں عبد خدا ہوں. کیونکہ جس دین کی خاطر میں ان تمام کی تمام مشکلات کو برداشت کر رہا ہوں, وہ اس لیے ہے کہ جو میری عذاب میں آئیں گے, جو ہماری مصیبتوں پر روئیں گے, جو اس دین کی قیمت کو جانیں گے, جو اس دین کی اہمیت کو جانیں گے, ان کے پاس رستہ واضح ہو جائے گا کہ یہ میرا خدا کی عبودیت کا رستہ کربلا ہے, اور یہ جو میرے مخالف ہیں, یہ خدا کے دشمن ہیں, ان کا رستہ وہ رستہ ہے جس کے اختتام پہ جہنم ہے. یہ جب امام حسین جو ان کے آخری لمحات ہیں, اگر انسان اس کی طرف متوجہ ہو, واقعاً ایک عجیب تصورات ہیں, ایک عجیب حالت ہے. امام حسین نے وہ لباس منگوایا جو کہ پرانا تھا, اس لباس کو پہن کے اس کے بھی پارے کیے, اپنی بہن کے بازوؤں پہ بوسہ دیا, بہن نے بھائی کی گردن پہ بوسہ دیا, ماں کی وصیت کو پورا کیا, زینب کو وصیتیں کیں, ہمت دی, حوصلہ دیا. اب جب خیمے سے باہر نکلے ہیں, ذوالجناح کھڑا ہے, اور کچھ لمحوں کے لیے وہاں پہ امام حسین, کبھی ادھر دیکھتے ہیں کبھی ادھر دیکھتے ہیں. یاد آ رہا ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی سوار ہوتا تھا میں ادھر تھا, میں اس کی مدد کرتا تھا کہ وہ سوار ہو مقتل کی طرف جائے. ابھی جو میں مقتل کی طرف جا رہا ہوں, مجھے کوئی سوار کرنے والا نہیں ہے. بی بی زینب نے جب یہ دیکھا کہ حسین کھڑا تنہا دیکھ رہا ہے, تو خیمے سے باہر آئیں, کہا بھائی میں ہوں نا. امام حسین سوار ہوئے ذوالجناح پہ, چلنے لگے, ذوالجناح نہیں چل رہا. یہ آخری زحمت دے رہا ہوں, مجھے مقتل کی طرف لے جا, تو میرا وفادار گھوڑا رہا ہے, اس کے بعد میں تجھے زحمت نہیں دوں گا. ذوالجناح نے نیچے دیکھا, آنکھوں میں حسرت تھی. نیچے دیکھا, امام حسین نیچے دیکھتے ہیں تو
जुलजना की टांग से बीबी सकीना लिपटी हुई हैं, रो रो के कह रही हैं कि मेरे बाबा को ना लेके जा, जिस मकतब की तरफ तू उनको लेके जा रहा है कोई वापस नहीं आया। इमाम हुसैन जब ये हालत देखते हैं बीबी सकीना की, बीबी सकीना यानी वो बेटी जो बाप के दिल को सुकून पहुंचाती होती थी, बाप ने देखा बेटी मुस्तरब है, परेशान है, प्यासी है, जुलजना से नीचे आए, आके बेटी को आगोश में लिया। अभी आधा के जुमले हैं तारीख के अंदर के, जितनी ज़ोर से इमाम हुसैन रोए हैं कि उनकी सदा उन आधा के कानों तक पहुंची। अब आप तसव्वुर कर लेंगे कितनी ज़ोर से रोए होंगे कि हमने कभी हुसैन को इतनी ऊंची आवाज़ में रोता नहीं सुना था। बाप और बेटी गले लग के रो रहे हैं, बेटी को सुकून नहीं पहुंच रहा, वो बेटी जो कि बाप के दिल को सुकून पहुंचाती होती थी। बाप रेत पर लेट जाता है, कहता है बेटी मेरे सीने पर लेट जाओ, हो सकता है कि तुम्हें थोड़ा सा आराम मिल जाए। बेटी सीने पर लेटती है, आराम फिर भी नहीं मिल रहा, बेचैन है। इमाम हुसैन कहते हैं देखो मेरी जान, मेरी बेटी, अगर मैं करबला, अगर मैं मक्तल की तरफ ना गया, अगर तेरा बाप कुर्बान ना हुआ, तो ये जो इस्लाम है, नाना का दीन है, ये इस हस्ती से मिट जाएगा, दीन ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे मैं मकरूज़ हूँ, हर मुसलमान मकरूज़ है उस बीबी के, उस छोटी सी बच्ची के, उस 3 साल की बच्ची पे मैं मकरूज़ हूँ, मेरी नमाज़ें मकरूज़ है, मेरा दीन मकरूज़ है, मेरा हर लम्हा जो मैं इस्लाम के दायरे में जीता हूँ मकरूज़ है उस छोटी सी बच्ची के ऊपर, जिसने अपने बाप को इजाज़त दे दी कि मक्तल में जाके कुर्बान हो जाए, कि ये दीन बच जाए। इस बच्ची ने क्या नहीं देखा। बीबी सकीना कहती हैं कि जब ये शाम गरीबा में आधा आए, चेहरे पे तमाचा एक 3 साल की बच्ची का आप तसव्वुर नहीं कर सकते। एक खुदा का दुश्मन वो तमाचा मारे, कोई रहम ना हो उसके दिल में। बीबी कहती है कि मैं बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो बीबी जैनब मुझे उठा रही थी। मैंने चाहा कि मैं बीबी को कुछ कहूं, लेकिन उनका चेहरा देख के मैं अपनी दर्द भूल गई। ये छोटी सी बच्ची इमाम हुसैन की, इसके कानों से बालियों को छीना गया। हम वो दर्द जो बीबी को आई उसको तसव्वुर नहीं कर सकते, लेकिन हमने 3 साल की बच्ची के कान देखे हैं। अगर उन कानों से कोई बालियों को खींच ले, नोच ले, हमारे जहनों में एक तसव्वुर आ सकता है कि कितनी दर्द हुई होगी। वो बीवी जो कि मक्तल की तरफ भागती है, रात के अंधेरे में बाबा की लाश पुकार रही है। अब ये सीना वो सीना नहीं कि जब बाप को अलविदा कहा था, ये सीना घोड़ों की समोसे, घोड़ों के, एक अजीब तसव्वुर नहीं आता जहन में कि बीबी सकीना ने उस सीने पे जो सर रखा, ये बीबी सारा रास्ता कूफा का रास्ता, कूफा का दरबार, कूफा के बाजार, ये छोटी सी बच्ची इमाम हुसैन की, जिसके चेहरे के सामने चचा का कटा हुआ सर नेजे पे था, बाबा का कटा हुआ सर नेजे पे था, एक अजीब दिल है। वाकिन सलाम हो छोटे से दिल पर, इन सारी मुसीबतों को बर्दाश्त कर रही है। शाम का जिंदान है, नींद नहीं आती थी बीबी को, सो नहीं पाती थी। जब फर्श पे लेटती थी वो फर्श ठंडा था, बाबा का सीना नहीं है,
ठंडे फर्श पे लेटकर बाल बिखरे हुए हैं, लिबास पे गिरदो गुबार है, कंधों पे उन बालियों के खिंच जाने से खून के कतरे हैं, निशान हैं, या चेहरे पर तमाचों के निशान हैं, ये इमाम हुसैन की छोटी सी बेटी ख्वाब में देखती है कि बाबा आए हैं। बाबा कह रहे हैं कि बेटी अन करीब मेरी और तुम्हारी मुलाकात है। जब बीबी सकीना उठती हैं तो उनके चेहरे पे मुस्कुराहट होती है, आंखों में आंसू होते हैं। ये मुस्कुराहट बीबी सकीना के चेहरे पे बीबी जैनब ने बहुत देर के बाद देखी थी, इमाम सज्जाद ने बहुत देर के बाद देखी थी। जल्दी से आके कहती हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि बाबा आए हैं और कह रहे हैं कि अन करीब मेरी और तुम्हारी मुलाकात है। अब जैसे बाबा का लफ्ज़ बीबी ने कहा, छोटे छोटे बच्चे थे रसूल के, उन बच्चों ने जैसे बाबा का लफ्ज़ सुना उनके जहन में भी तसव्वुर आया बाबा का, बच्चे रोने लगे, रोने की आवाज़ खुदा के दुश्मन के कानों तक पहुंची। आपको सब पता है कि बाद में क्या हुआ, आप सब जानते हैं कि बाद में क्या हुआ। अगर तसव्वुर नहीं आ सकता तो ले, एक ताश था, एक थाल थी जिसमें वो कटा हुआ सर था कि जिसकी रगों पर इमाम जमान ने सलाम भेजा है, वो रगे जो बार बार जरबत से कटी, खुश गले की रगे जो कुन छुरी से कटी, उसके ऊपर कपड़ा डाल दिया, जिंदान का दरवाजा खुलता है, एक शख्स उस ताश को लेकर आ रहा है। बीबी सकीना देख रही है, कुछ ला रहा है, ला के कदमों में रख देता है। बीबी कहती मैं भूखी नहीं हूं, मुझे भूख नहीं लगी, उस कपड़े को उठाना है। अब ये जो नजर बीबी सकीना के अपने बाबा के कटे हुए सर की तरफ गई, बैठ गई, बाबा के सर को लिया हाथ में, अब यहां पे अपने मसाइब बयान करने लगी। तसव्वुर नहीं आ सकता इस दुनिया में, ये तसव्वुर नहीं आ सकता है कि 3 साल की बच्ची अपने बाप के कटे हुए सर को अपने हाथों में पकड़ी हुई हो और उस सर से बातें कर रही हो। बातें हो रही हैं। अब एक अजीब, बीबी सकीना ने इमाम हुसैन के सर को बुलंद किया। ये एक प्यार का इजहार होता था बीबी का, ये जो सकीना इमाम हुसैन के दिल को सुकून पहुंचता होता था, जब देखती थी कि बाबा का दिल मुस्तरफ है, बाबा के पास जाती थी, अपनी गाल को बाबा की गाल के साथ लगा देती थी और जैसे गाल लगाती थी इमाम हुसैन का दिल सुकून में आ जाता था। बीबी ने अपनी गाल को इमाम हुसैन की गाल के साथ लगाया। इस वक्त बीबी का दिल बहुत तेज, एकदम से सर बीबी के अब हाथों में, ताकत नहीं उसको पकड़ने की, बीबी गिर जाती है। बीबी गिर गई है, इमाम सज्जाद देख रहे हैं कि मेरी छोटी सी बहन अब हिल नहीं रही। बीबी जैनब देख रही हैं कि बीबी सकीना अब सांस नहीं ले रही, वो ताबीर ख्वाब की पूरी हो गई, अपने बाबा से मुलाकात है। अब परेशानी ये है कि इस छोटी सी नन्ही सी लाश को दफनाएं कैसे, हम तो एक जिंदान में हैं, ना हमारे पास कफन है, हम तो खुद कैदी हैं, इस जिंदान में कैसे दफन करें इस छोटी सी बच्ची की लाश को। इमाम सज्जाद ने अपने हाथों से जिंदान के अंदर कब्र खोदना शुरू की।
आप तस्वीर कर सकते, एक भाई जिसके सामने एक बहन की लाश पड़ी हुई हो, जिसको कोई पुरसा देने वाला ना हो, जो कि खुद कैदी हो, जिसके पास छोटे छोटे बच्चे हो, जो उस छोटी सी बच्ची की लाश को देख के रो रहे हो, जिसमें ज़ैनब की आवाज हो, जिसमें रसूल की बेटियों की आवाज हो, उस शोर में भाई किस तरह से उस कब्र को खोदे, उन हाथों से कब्र को खोदना शुरू किया, कितनी देर लगी इमाम, मां के दिल पे क्या बीती। अशाम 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 खून के आंसू बहाए, खुदाया हम तुझे बीबी सकीना का वास्ता देते हैं, खुदाया हम तहे दिल से तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने अपने प्यारों की मार्फत हमारे दिल में डाली, तूने अपने प्यारों की मोहब्बत हमारे दिल में डाली कि उन प्यारों की मुसीबत को सुन के हम आंसू बहा सकते हैं। खुदाया हमारे इन आंसुओं की जजा, हमारे गुनाहों की माफ़ी हो, खुदाया हमारे दिलों को मुनकलिब कर दे, खुदाया हमें इस्लाम के ऊपर चलने की तौफीक अता फरमा, खुदाया हमें इस्लाम को समझने की तौफीक अता फरमा, खुदाया हमारे आपस के प्यार मोहब्बत को बढ़ा दे, खुदाया हमारे दरमियान में इत्तेहाद कर दे, खुदाया वो दुश्मन जो नाकाबिल हिदायत उनको नीस्त नाबूद कर दे, खुदाया शोहदा के दर्जात को बुलंद कर दे, हमारे आमाल को खालिस कर दे, इबादात को खालिस कर दे, हमारी रूह को ताहिर कर दे, हमें इमाम के असहाब और अंसार में शुमार कर उनका ज़हूर जल्द अज़ जल्द कर दे। मातम हुसैन।